इनको हाथ को मजबूत करे ताकि चिराग पासवान जी को हाथ के मजबूत हो। जय हिंद, जय भारत, जय लोहिया। सुभाष कुमार ईश्वर कंगन जी, आपका मंच पे नाम है, कृपया आ जाए। हम अब पिंकी देवी जदयू प्रखंड अध्यक्ष बलवानपुर से आग्रह करेंगे 2 शब्द शुभारंभ कार्यकर्ताओं का करें। आज बड़े ही हर्ष की बात है, हमारे एनडीए के जितने भी कार्यकर्ता मतदातागण सभी यहाँ उपस्थित हैं। और मैं क्या कहूँ और किन शब्दों में कहूँ, कहने की जरूरत नहीं है। सुरेंद्र नेता जी, मैंने 2020 में कहा था आपको 2020 सुरेंद्र नेता और ये 2025 है और इस बार भी आप जीत लिए हैं।